इस वीडियो में ये आदमी अपनी कलाकारी से कुछ ऐसा बनाने वाला है जिसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे। इसमें वो शिव जी की प्रतिमा बनाने वाला है और इसे बनाने के लिए वो सबसे पहले पीओपी से नीचे का बेस बना लेता है और फिर क्ले की मदद से महादेव की प्रतिमा को बनाना शुरू कर देता है। जब तक वो ये सब कर रहा है, अगर आप भी महादेव के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट्स में हर हर महादेव लिख कर ही जाएं। लास्ट में डिटेलिंग करने के बाद महादेव की प्रतिमा कुछ ऐसी दिखी। हर हर महादेव।